अगर आप भी बिल्ली पालते हैं तो बिल्ली की दुम के बारे में ये फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए। अगर बिल्ली की दुम सीधी ऊपर हो तो समझ लीजिए वो बहुत खुश है और आपके साथ प्यार और सुकून महसूस कर रही है। लेकिन अगर दुम को बार बार झटके से हिलाए तो इसका मतलब है बिल्ली गुस्से में है या किसी बात पर चिढ़ चुकी है। और जब बिल्ली अपनी दुम को धीरे धीरे नीचे मोड़ ले तो इसका मतलब है वो डरी हुई है या फिर थोड़ी परेशान है। तो अगली बार जब अपनी बिल्ली को देखें उसकी दुम को गौर से पढ़ना मत भूलिए, क्योंकि वही आपको उसके दिल का हाल बताएगी। अगर आप अपनी बिल्ली के बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो कमेंट करें।